बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वेदर लाइव में हम आपको वेलकम कहते हैं। नाजरीन, महकमा मौसमियात ने आज शाम रात तक मज़ीद गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों या लबारी आंधियों की बड़ी पेशंगोई सुनाती, तो बड़ी अपडेट लेकर आपके खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप रोज़ाना चाहते हैं कि मौसम के हाल से बाखबर रहें तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक वाले बादल बनने का अमल शुरू हो चुका है। आज दोपहर के बाद ये बादल मज़ीद ताकतवर होकर बारिश या लबारी आंधी का बायस बनेंगे। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश या लबारी और आंधियों के चलने के इम्कानात मौजूद हैं। तफसीलात के मुताबिक आज शाम रात के दौरान इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, मरी, मुल्तान, फैसलाबाद, भावलपुर, भावलनगर, कोहे सलेमान और पंजाब के छोटे बड़े शहरों में गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी का इम्कान है। ताम कराची, हैदराबाद, दादू, शहीद बेनज़ीराबाद, जमशोरो, सक्खर, लारकाना, जैकबाद, मीरपुर खास, थरपारकर समेत सिंध के भी दीगर छोटे बड़े शहरों में गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी का इम्कान है, जबकि पेशावर, कोहाट, मर्दान, पारा, चिन्नार, बन्नू, डेरा इस्माइल खान, सोवात, चित्राल, धीर, कोहिस्तान, शिंगला, कोयटिया, ज़ोब, खुस्तार, डेरा बुगटी, पंजगोर, तुरबत, मकरान समेत बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के दीगर छोटे बड़े शहरों में बारिश, शदीद यालाबारी का इम्कान, जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, स्कर्दू, अस्तोर, गिलगित, गड़ी दोपट्टा और दीगर वादियों में मूसलाधार बारिश यालाबारी का इम्कान है। मज़ीद अपडेट देते रहेंगे, तब तक के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।